In 1980, when our founder, Dr. Akhtar Ameed Khan, came here in Orangi, his philosophy was very simple, that let me just see first what the people are doing. He had a great faith in how the poor people try and manage their lives. So he had seen in Orangi, like he'd seen in many other places, that the poor people faced by problems do not sit idle. They try to resolve their own problems. They try to do a lot of self-help, which we had seen in Orangi. Everywhere people have built their own house, yeah? Everywhere people have made arrangements for water supply. Five mein, ke 2 lakh plot Karachi aur Hyderabad mein khali pade hue the. Aur is 4 lakh aadmi kachi awadi mein reh rahe the. To ye jo matlab ye ek wo hai na paradox. तो ये हर समझदार आदमी को मेरे ख्याल से मजबूर करता है कि इस पे सोचे, लेकिन हमारे यहाँ चूंकि लोग लगे हुए हैं दूसरे कामों में, तो सोचने की सलाहियत कम हो गई है, तवज्जो भी कम हो गई है, तो इस वजह से हमारे मसाइल पेचीदा होते जा रहे हैं। ओपीपी फिलॉसफी इज फोर, या फोर स्टेजेस। वन, सी विद रिस्पेक्ट व्हाट पीपल आर डूइंग। टू, ऑब्जर्व with your own knowledge what they are doing. Meaning, if I am an architect, I will see something from the eye of the architect. If you are a doctor, you will see it like a doctor. If you are an electrical engineer, you will see it like one. Third is, learn from what the people are doing with a lot of humility. Meaning, first begin to learn to say, I do not know. I am not the only one who knows everything. No, I don't know. I need to learn. So, learn with humility, and finally, teach with gentleness. Do not be in a hurry. अच्छा, मगर उसमें जो मसला बुनियादी था कि sanitation का इंतजाम नहीं था, तो जो Orangi Pilot Project है, उन्होंने देखा कि यहाँ कच्ची आबादी बन रही है, लेकिन इनकी हालत बड़ी खराब है, ठीक है? और sanitation और drainage ना होने की वजह से मकानों को नुकसान पहुँचता है. गलियों में गंदगी रहती है, जब गलियों में गंदगी होगी तो सेहत भी खराब होगी, औरतें और बच्चे बीमार ज्यादा होंगे, ठीक? तो उन्होंने लोगों से बातचीत की कि भाई यहाँ पे आप सैनिटेशन, अगर आपने मकान खुद बनाया है तो सैनिटेशन भी कर लें. तो उन्होंने कहा हम तो नहीं करेंगे, तो सरकार का काम है. क्योंकि एक थिंकिंग हमारे यहाँ ये डेवलप हो गई है कि हर चीज सरकार को करनी है, हमें कुछ नहीं करना, चाहे कूड़ा उठाना हो, चाहे सैनिटेशन हो, चाहे कुछ हो, तो हमें कुछ नहीं करना. तो उनकी भी यही थिंकिंग, तो उनको 2 साल लगे ये बात समझाने में कि भाई ये काम जो है सरकार आपकी नहीं करेगी, क्योंकि आप कच्ची आबादी में रह रहे हैं. और वो कहते हैं कि कच्ची आबादी में मालकाना हकूक नहीं है, हमें टैक्स नहीं मिलते, तो हम यहाँ पे ये काम क्यों करें? तो न KDA न KMC ये काम नहीं करेगी, आपको खुद ही करना. तो फिर आहिस्ता आहिस्ता इनकी बात समझ में आई. फिर उन्होंने कहा कि इसकी कॉस्ट जो है वो बहुत ज्यादा है अगर हम खुद करेंगे. तो Orangi Pilot Project ने रिसर्च की कि अगर सैनिटेशन का निजाम बनाया जाए लो कॉस्ट तो वो कैसे बने. उसमें इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट्स का रोल आ गया. जो अच्छे किस्म के समझदार लोग थे, उन्होंने कहा कि मिसाल के तौर पर अगर हम कॉस्ट 1/3 कर देते हैं, कि हम मैन होल का डिजाइन चेंज कर दें, जो अननेसेसरी डिगिंग होती है या विड्थ होती है उसको हम अगर कम कर दें, तो कॉस्ट कम कर दें. तो उन्होंने कॉस्ट कम कर दी रिसर्च के जरिए. दैट वेयर एवर पीपल फेस्ड बाय प्रॉब्लम विद सुएज डिस्पोजल हैव नॉट सैट आइडल, दे हैव ट्राइड टू मेक सोक पिट्स इन द ग्राउंड, अ पिट इन द ग्राउंड, दे हैव इन्वेस्टेड 3,000 रुपीज, दे हैव ट्राइड टू ले पाइपलाइंस. सो दैट्स वेयर ओपीपी केम इन. Now the OPPRTI carries it forward that people are trying to lay the pipelines, but why doesn't it work? Because people need a little technical guidance. Instead of the pipeline, initially in 1980s, being under the ground, they would quickly just save a little bit of money and lay it over the ground. Instead of being straight, the pipeline used to be zigzag. So that's where the OPP came in, that yes, people are investing money, let's just help them a little bit with technical guidance. For example, a sewage pipeline has to be minimum 2 feet 6 inch below the ground. It has to be straight, yeah?
And wherever it's passing, say in a lane of 20 houses, all 20 families have to come together to do the work. And if half the people don't agree and half the people cannot do the work, jo ho raha tha pehle na, that maybe in a lane of 20 families, 10 ne kaha ke okay, we'll do the work, and they would lay the pipeline this way. The other 10 would say, we don't talk to you, we lay the line like this, you don't do like that. So that is where the OPP methodology evolved, that one, we provide technical guidance to what people are doing already. Yeah. Second, we mobilize them so that they can come together in cooperative action. And the result has been that really it is not OPP program, as people say, that OPP ne bahut badhiya marka kiya. No, it's not nothing badhiya. It's very simple that we have respected what people are doing and we have built on what existed. Are yahan jo technical log hain wo chuke unki taleem is tarah se hoti hai ke wo textbooks unki jo hai kisi zamane mein britaniya walon ne banayi hongi unki apni requirement thi to wo usse hatne ko taiyar nahi hote yani unke koi indigenous solution unke paas nahi hote koi creativity paida nahi hoti कन्फाइंड रहते हैं एक स्टीरियोटाइप जो कोर्स पढ़ा है चाहे उनके टीचर हो चाहे स्टूडेंट्स हो इसी तरह आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग नहीं है जैसे आर्किटेक्ट्स हैं उनका भी यही हाल है तो इंजीनियर हजरात हो आर्किटेक्ट्स हो टाउन प्लानर हो वो उन्होंने जो पढ़ा है उसी को समझते हैं कि यही मसले का हाल है हालांकि वो मसला हल नहीं हो रहा तो ऐसे लोगों ने हमें काफी अपोज किया कि ये जो आप काम कर रहे हैं ये सही नहीं है ये सब स्टैंडर्ड है ये चलने वाला नहीं है ठीक है तो हम अगर कुछ हमारे जैसे लोग साथ थे हमारे तो उन्होंने कहा नहीं ये बिल्कुल सही है और ये इंशाल्लाह कामयाब होगा बट वेयर एवर पीपल आर इन्वॉल्वड इन सेल्फ हेल्प कम्युनिटी इनिशिएटिव्स ओपीपी इंस्टीट्यूशन सपोर्ट दैट विद सोशल एंड टेक्निकल गाइडेंस एंड व्हाई डू वी ऑलवेज से local resources, because if you look at Pakistan's problem today, more than 40% of its budget is going into debt servicing, another 40 is going into defense, 80% gone, 12% goes into servicing the government, so 92% gone. In 8%, what kind of development hui hoga? Baat ye hogi hamare mulk mein sara jo tarakki ka amal hai wo foreign aid pe chalta hai. तो जब फॉरेन एड वाले आते हैं तो वो अपने तरीक़ेकार भी लाते हैं अपने आइडियाज भी लाते हैं और वो बहुत महंगे होते हैं हर चीज़ में आप देखें कि जो भी स्टैंडर्ड्स हैं उनके बहुत ऊंचे होते हैं पैसा जो है उसकी उनके पास ज़्यादा वो तो एक लोन होता है एज ए मैटर ऑफ फैक्ट लोन होता है तो उसमें कंसल्टेंट भी फ़ायदा उठा रहे हैं बड़ी तनख्वाहों में इंजीनियर भी आ गए बड़ी तनख्वाहों में आर्किटेक्ट भी आ गए और लोगों से नहीं बात करते वो लोगों से पूछते ही नहीं मसला क्या है तो ओपीपी का जो तरीक़ेकार है कि पहले लोगों का मतलब ये बातचीत करें उनसे आइडेंटिफाई कराएं कि क्या मसला है आपको नज़र भी आ रहा है फिर उसका तरीक़ेकार ढूंढने सस्ता फिर उनको ऑर्गेनाइज करके कहें कि ये काम आप कर सकते हैं और टेक्निकल सोल्यूशन उनको दें आई डोंट लाइक टू यूज द वर्ड बिकॉज देयर इज नथिंग लाइक कच्ची आबादी इट्स ऑल पीपल्स हाउसिंग और गवर्नमेंट हाउसिंग कच्ची आबादी इज अ वर्ड यूज्ड बाय द गवर्नमेंट टू शो इट्स isolation from what the poor are. इस तरह फिर OPP का प्रोग्राम जो है कराची के दूसरे हिस्सों में भी फैल गया फिर पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों में चला गया इस वक्त अगर आप देखें तो कम अज कम भी 50-60 पाकिस्तान के शहरों में सैनिटेशन का प्रोग्राम OPP के मौजूद है आप देखें आपको मैं कहती हूँ कच्ची आबादी आपके जहन में क्या आता है टूटा फूटा माफिया इलीगल बट इफ आई टेल यू पीपल्स हाउसिंग So it's very important to use the right word and I always feel that we as professionals need to reflect the people's reality rather than the government. खुशी है कि आप मतलब कोई एक सीरियस सब्जेक्ट पे सोच रहे हैं बात कर रहे हैं और आप लोग ही अगर इस बात को समझेंगे क्योंकि हमारी जो आपकी जो सीनियर जनरेशन है वो बात को समझती नहीं है